देन मूविंग टू दी पैथोजेनिसिटी ऑफ कैंडिडा अल्बिकम्स. अभी पैथोजेनिसिटी क्या है? इट इज़ द एबिलिटी ऑफ दैट ऑर्गेनिज्म टू कॉजिंग डिसीज और कॉजिंग एनी इन्फेक्शन. सो वॉट इज रिस्पॉन्सिबल और हाउ दे कैन इन्फेक्ट दी by using which mechanism they infect or they cause disease to the human or any other organism. So we are going to see in this point. So they are having polymorphic nature or polymorphism. So yeast, pseudohyphae and hyphae. As I told you in previous slide, candida jo hai, it is a polymorphic fungus. पॉलीमॉर्फिज्म में वो ईस्ट का स्ट्रक्चर भी फॉर्म करता है, स्यूडोहाइफल स्ट्रक्चर भी फॉर्म करता है और हाइफल स्ट्रक्चर भी फॉर्म करता है. सो हाइफी इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर इन्फेक्शन. जो हाइफल स्ट्रक्चर है इन पॉलीमॉर्फिक फंगस कैंडिडा का, जो हाइफल स्ट्रक्चर है इट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर और मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर्म which is responsible for causing infection. Then next is adhesion. Set of glycosyl peptidyl linositol GPH linked cell surface glycoproteins that allow it to the surface of microorganism. It help with formation biofilm formation also. Then next is invasion. Invasion helps with the invasion of Candida albicans into host epithelial and endothelial cell. It include host cell to engulf the fungal pathogen. What does it help? It help the host cell to engulf. Engulf means kya? To eat the fungal pathogens. Invasion by the active penetration of Candida albicans into host cell by involving hyphae. Invasion kaise hota hai? By the active presence of Candida albicans into host cell by involving hyphal structure or hyphal form of the Candida albicans. The next is biofilm formation. Now what is biofilm? क्या है? जो group of microorganisms come together and form a rigid structure which is resistant to any external effect or any external external pressure. It is resistant to the external pressure. That structure is called as biofilm. Basically it is a polysaccharide structure which is formed by the group of microorganisms coming together and resist the external pressure is called as biofilm formation. So yeast cells are able to form a biofilm which is more stable and resistant to any form of destruction. Then next is it secreted hydrolases. Hydrolases are what? These are the enzymes. Three main classes of hydrolases are proteases, phospholipases and lipases. So these three most important hydrolases enzymes secreted by this Candida albicans are also responsible for causing the disease. It helps in active penetration into host cell. क्या करते हैं ये तीन एंजाइम? Active penetration. Penetrate मतलब क्या? To enter into the host cell. So active penetration के लिए ये तीन एंजाइम जो है वो help करते हैं. Then it help in uptake of extracellular nutrient from the environment. इन्वायरमेंट से एक्स्ट्रा सेल्यूलर न्यूट्रिएंट, उनकी जो वो सेल है, जो इन्फेक्टिंग सेल है कैंडिडा की, जो सेल है उस सेल में एक्सटर्नल न्यूट्रिएंट अपटेक करने का काम जो करते हैं वो ये तीन एंजाइम करते हैं. ओके,
Then moving to the next point is pathogenesis. That means what infection it actually causes or how it causes. Candida is a opportunistic endogenous infection. Candidiasis is a opportunistic endogenous infection. Opportunistic fungal pathogen that cause candidiasis in human occur in immunocompromised people such as HIV infected, transplant recipients, chemotherapy patients, etc. तो ये जो कैंडिडा का इन्फेक्शन है ये मोस्टली किस पेशेंट्स में देखा जाता है, और एज आई टोल्ड यू कि कैंडिडा जो है ये एक अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजन है. अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजन मतलब क्या, जो इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड ऑर्गेनिज्म से या फिर ह्यूमन से पीपल जो इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड है. अभी इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड पीपल कौन होते हैं, जो HIV से सफ़र कर रहे हैं वो, या फिर जिनका रिसेंटली ट्रांसप्लांट हुआ है, या फिर जो जिनकी केमोथेरेपी चल रही है, ऐसे केमोथेरेपी वाले पेशेंट. तो इन लोगों का क्या होता है, इनकी इम्यूनिटी लेवल कम हुई होती है ड्यू टू दिस सीवियर डिसीजेस. सो ड्यू टू दी रिड्यूस्ड इम्यूनिटी वो क्या होते हैं, इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड होते हैं. तो ऐसे इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड इन पीपल्स को इन्फेक्ट करता है कैंडिडा. सो इट इज़ अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजन दैट कॉज कैंडिडासिस इन ह्यूमन विच आर इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड. देन प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर फॉर कैंडिडासिस आर डायबिटीज, इम्यूनोडिफिशियंसी, मैलिग्नसी, प्रोलॉन्ग एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एंटीबायोटिक्स, पेशेंट ऑन इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग एंड इंट्रावेनस कैथेटर्स. तो ये जो कैंडिडा है इसके प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर्स क्या है, डायबिटीज, इम्यूनोडिफिशियंसी, प्रोलॉन्ग एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एंटीबायोटिक्स, मैलिग्नसी, पेशेंट ऑन इम्यून सप्रेसिव ड्रग एंड इंट्रावेनस कैथेटर्स. ईस्ट और कैंडिडा एल्बिकन्स आर एबल टू कॉलोनाइज म्यूकोजल सरफेस ऑफ द गैस्ट्रोइंटेस्टिनल एंड फीमेल जेनाइटल ट्रैक. तो ये जो ईस्ट के सेल्स होते हैं या फिर कैंडिडा एल्बिकन्स स्पेसिस जो है ये कहाँ पे कॉलोनाइज होते हैं, म्यूकोजल सरफेस. म्यूकोजल सरफेस मतलब क्या, जो स्टिकी सरफेस होता है, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक. दैट मीन्स हमारी जो गैस्ट्रो इंटेस्ट डाइजेशन स्टमक माउथ टूट स्टमक को जो ट्रैक कनेक्ट करता है दैट इज़ आवर गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक. उसके अंदर जो म्यूकोजल लेयर प्रेजेंट होता है, म्यूकोजल सरफेस, तो म्यूकोजल सरफेस को बाइंड करके वहाँ पे वो कॉलोनाइज होते हैं. और व्हाट दे डू बाय कॉलोनाइजिंग, दे फॉर्म अ बायोफिल्म दैट इज रिजिड स्ट्रक्चर. सो दे फॉर्म देयर और दे कॉलोनाइज एट म्यूकोजल सरफेस ऑफ द गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक एंड ऑल्सो फीमेल जेनाइटल ट्रैक एंड ऑल्सो एट द फीमेल जेनाइटल ट्रैक. Then moving to the symptoms of candidiasis or infection of Candida albicans. In case of mouth infection of Candida, white spots in your mouth that have the appearance of cottage cheese and may bleed when टच. तो इन केस ऑफ माउथ इन्फेक्शन ये कैंडिडा जो क्या सिम्टम्स दिखाता है, आपके माउथ में या आपके टंग पे वाइट स्पॉट का अपियरेंस दिखता है, वाइट स्पॉट नज़र आते हैं. और जब व्हेनेवर वी टच इट, इट ब्लीड्स, उसमें से खून आता है.
The next symptom is a burning or painful sensation in your mouth. तो मुंह में जो है जलने का, जलन जैसा, एकदम जलन होती है और पेनफुल सेंसेशन हमको फील होता है. सो इट फॉर्म अ बर्निंग और पेनफुल सेंसेशन इन योर माउथ. देन रेडनेस इनसाइड योर माउथ और एट द कॉर्नर ऑफ योर माउथ. मुंह के अंदर रेडनेस आती है या फिर कॉर्नर में, कॉर्नर ऑफ योर माउथ. देन डिफ़िकल्टी विथ ईटिंग और स्वॉलोविंग. खाने में या फिर निगलने में क्या होती है, डिफ़िकल्टी होती है ड्यू टू दिस कैंडिडा इन्फेक्शन एंड लॉस ऑफ टेस्ट. हमें टेस्ट रिकॉग्नाइज नहीं होता या फिर किसी भी फूड का टेस्ट नहीं आता, टेस्टलेसनेस आता है, दैट इज लॉस ऑफ टेस्ट. ओके, नाउ इन केस ऑफ स्किन इन्फेक्शन, द मोस्ट कॉमन सिम्टम ऑफ कैंडिडा स्किन इन्फेक्शन इज रेड रैश दैट फॉर्म इन द अफेक्टेड एरिया. स्किन इन्फेक्शन के टाइम पे क्या होता है, हमारे स्किन पे रेड रैशेस आते हैं वाइल पर्सन हैविंग सिम्टम ऑफ कैंडिडा इन्फेक्शन. देन इन केस ऑफ यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन और वजाइनल इन्फेक्शन, अ पेनफुल और बर्निंग सेंसेशन व्हेन यूरिनेटिंग. यूरिनेशन के टाइम पे पेनफुल और बर्निंग सेंसेशन फील होते हैं. देन एब्डोमिनल और पेल्विक पेन एंड इची और पेनफुल फीलिंग इन और अराउंड दी वजाइना. वजाइना के आसपास या फिर वजाइना में क्या होती है, इची और पेनफुल फीलिंग होती है. देन रेडनेस, इरिटेशन और स्वेलिंग अराउंड दी वजाइना. वजाइना के अराउंड रेडनेस, इरिटेशन और स्वेलिंग नज़र आती है. देन एबनॉर्मल वजाइनल डिस्चार्ज दैट कैन बी आइदर वॉटरी और थिक एंड वाइट. कैंडिडा के वजाइनल इन्फेक्शन में एबनॉर्मल वॉटरी, थिकी और वाइट वजाइनल डिस्चार्ज भी नोटिस किया जा सकता है इन द सिम्टम्स ऑफ द कैंडिडा अल्बिकन्स और ईस्ट और एनी कैंडिडा स्पेसिस. देन मूविंग टू द नेक्स्ट, दैट इज लेबोरेटरी डायग्नोसिस ऑफ कैंडिडा. सो फर्स्ट लेबोरेटरी डायग्नोसिस मेथड और मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्राइमरी स्टेप फॉर एनी और फॉर डायग्नोसिस ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म इज डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी टेस्ट. सो फर्स्ट इज डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी. ग्राम स्टेन स्मीयर एंड KOH माउंट फ्रॉम लेजन ऑफ स्किन, नेल और म्यूकस मेम्ब्रेन शो बडिंग ग्राम पॉजिटिव ईस्ट सेल. व्हेन वी टेक अ सैंपल और सस्पेंशन फ्रॉम द स्किन, नेल और म्यूकस मेम्ब्रेन एंड परफॉर्म अ ग्राम स्टेनिंग, इट अपियर ग्राम पॉजिटिव बडिंग फॉर्म ऑफ ईस्ट सेल. सिंस कैंडिडा इज नॉर्मली प्रेजेंट ऑन स्किन एंड म्यूकोसा, ओनली देयर अबंडेंट प्रेजेंस इज ऑफ सिग्निफिकेंस. डेमॉन्स्ट्रेशन ऑफ सीडोहाइफी इंडिकेट कॉलोनाइजेशन एंड टिश्यू इन्वेजन. देन आफ्टर डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी टेस्ट वी आर मूविंग टू द कल्चरल आइडेंटिफिकेशन ऑफ कैंडिडा. तो व्हेन हम माइक्रोस्कोपिक टेस्ट परफॉर्म करते हैं उसके बाद हम उसके प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन और प्रॉपर डायग्नोसिस के लिए कल्चरल कैरेक्टर और कल्चरल आइडेंटिफिकेशन को प्रेफरेंस देते हैं. सो कैंडिडा स्पेसिस ग्रो वेल ऑन SDA दैट इज सैबरोडेक्सट्रोज अगार एंड ऑर्डिनरी बैक्टेरियोलॉजिकल कल्चर मीडिया, फॉर एग्जाम्पल ब्लड अगार. एंड सिमिलरली दे ग्रो एट 25-37 डिग्री सेल्सियस विद इन 2 आवर्स एंड अपियर क्रीमी कलर स्मूथ पेस्टी कॉलोनी. एंड फ्रॉम दैट वी कैन आइडेंटिफाई और वी कैन से दीज आर द कैंडिडा स्पेसिस. देन आफ्टर दैट वी मूविंग टू द सेरोलॉजिकल टेस्टिंग ऑफ दिस ऑर्गेनिज्म.
Precipitation test with a carbohydrate extract of candida can be used. Tests for precipitation in serum are available for candida albicans, for example CIEP, invasive jaundice brain. So ये जो टेस्ट है, सेरोलॉजिकल टेस्ट परफॉर्म की जाती है फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ कैंडिडा स्पेसिस. देन एंटीजन डिटेक्शन, दैट इज इलाइजा, इज अवेलेबल फॉर डिटेक्शन ऑफ कैंडिडा एंटीजन सच एज सेल वॉल मैन और साइटोप्लाज्मिक कंस्टिट्यूएंट्स. देन मूविंग टू द इट्स एपिडेमियोलॉजी. व्हाट इज एपिडेमियोलॉजी? एपिडेमियोलॉजी मतलब उनका हैबिटेट और एरिया ऑफ प्रेजेंस क्या है, वो बेसिकली कहाँ पे ज़्यादातर पाया जाता है और किन लोगों को और किस हैबिटेट में वो इन्फेक्शन कॉज करता है, वो हम देखेंगे एपिडेमियोलॉजी में. सो सेवरल कैंडिडा स्पेसीज आर कॉमेंसल एंड कॉलोनाइज skin and mucosal surface of humans. जो basically common species है, several candida species, वो basically skin और mucosal surface पे colonize होती है, या फिर human के skin और mucosal surface पे mostly पाई जाती है. Who is at increased risk? तो कैंडिडा के हाई रिस्क पे कौन है? सो बेबीज विथ अ नैपी रैश, जो बच्चे होते हैं, छोटे बच्चे, उनके डायपर के या फिर नैपकिन की वजह से उनके स्किन पे, बॉडी पे जो रैशेस होते हैं, वो बेबी रिस्क फैक्टर में आते हैं या फिर हाई रिस्क पे होते हैं कैंडिडा के. देन पीपल विथ अ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर इंक्लूडिंग डायबिटीज़, जिन लोगों की मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है या फिर जो लोग इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड है, फॉर एग्जांपल एचआईवी, डायबिटीज़, ऐसे लोग भी इंक्रीज्ड रिस्क या फिर रिस्क जोन में आते हैं कैंडिडा के इन्फेक्शन के. देन ओवरवेटेड पीपल आल्सो कम अंडर द रिस्क एरिया और रिस्क जोन ऑफ द कैंडिडा. देन प्रेग्नेंट वुमन एंड वुमन हु टेक हाई डोज कंट्रेसिपिशन पिल्स, फॉर एग्जाम्पल ओवरान, जो प्रेग्नेंट लेडी है वो भी इसके रिस्क जोन में आते हैं. देन पीपल हु आर एच आई वी पॉजिटिव और सफर फ्रॉम अनादर टाइप ऑफ इम्यून डिफिशियंसी diseases. Okay, understand? Hope you all are understanding. Then moving to next, the prophylaxis of candida. If you are at high risk for developing invasive candidiasis, your healthcare provider may prescribe antifungal medication to prevent the infection. अगर आप इन्फेक्शन के हाई रिस्क पे हो या फिर आपको कैंडिडासिस का इन्फेक्शन हो रहा है, प्रिलिमिनरी स्टेट पे हो, आप प्राइमरी स्टेट पे हो, तो आपके हेल्थ केयर आपको क्या प्रोवाइड करेंगे? एंटीफंगल मेडिकेशन प्रोवाइड करेंगे टू प्रिवेंट दिस कैंडिडा इन्फेक्शन और कैंडिडासिस. दिस इज़ कॉल्ड एंटीफंगल प्रोफाइलेक्सिस. ये जो एंटीफंगल ट्रीटमेंट और एंटीफंगल मेडिकेशन आपको प्रोवाइड किया जाता है, इसे क्या कहते हैं? एंटीफंगल प्रोफाइलेक्सिस. एंड इट इज टिपिकली रिकमेंडेड फॉर सम ऑर्गन ट्रांसप्लांट पेशेंट, सर्टन पेशेंट इन दी इंटेंसिव केयर यूनिट. जो आईसीयू में ज़्यादा टाइम पे रहने वाले पेशेंट है, जो मूवमेंट नहीं कर सकते, तो उनको भी ये मेडिकेशन प्रोवाइड किया जाता है, एंटीफंगल प्रोफाइलेक्सिस प्रोवाइड किया जाता है. और या फिर जो पेशेंट और जिनका ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है, ऐसे पेशेंट को भी ये एंटीफंगल प्रोफाइलेक्सिस सजेस्ट और प्रिस्क्राइब किया जाता है. देन
Fluconazole appears to be safe and effective as prophylaxis in infants with moderate high risk for candida infection. Fluconazole is a antifungal antibiotic. Basically, it is a antifungal antibiotic. तो ये किस किन को मोस्टली प्रेफर किया जाता है एज अ प्रोफाइलैक्सिस? तो इन्फांट, इन्फांट मीन्स क्या? स्मॉल बेबीज, जो बच्चे होते हैं जो मॉडरेट हाई रिस्क पे है कैंडिडा के और कैंडिडासिस के, ऐसे बच्चों को फ्लिकोनाजोल, ये टैबलेट और ये फ्लिकोनाजोल का एंटीबायोटिक प्रोफाइलैक्सिस मोस्टली प्रिस्क्राइब किया जाता है. Understand prophylaxis, then moving to the last part, that is chemotherapy. The specific type and dose of antifungal medication used to treat invasive candidiasis usually depend on the patient age, immune status and localization and सीवियरिटी ऑफ द इन्फेक्शन. तो ये जो डोसेस होते हैं एंटीफंगल मेडिकेशन प्रोवाइड किया जाता है या फिर कीमोथेरेपी जो भी प्रोफाइलैक्सिस दिया जाता है, वो मोस्टली किस पे डिपेंड होता है? इट डिपेंड्स ऑन द पेशेंट एज, उनकी एज पे, उनका इम्यून स्टेटस क्या है, मतलब वो इम्यून हेल्दी है, उनका इम्यूनिटी अच्छा है या फिर वो इम्यून कॉम्प्रोमाइज है, एंड लोकेशन, वो किस एरिया में से बिलोंग करते हैं, और उनकी सीवियरिटी ऑफ इन्फेक्शन. तो उनका इन्फेक्शन का स्टेट क्या है? इन्फेक्शन अगर प्राइमरी स्टेट में है तो उसके डोसेस कम मात्रा में दिए जाते हैं, या फिर अगर इन्फेक्शन हायर इन्फेक्शन है, सीवियर इन्फेक्शन है, तो उस हिसाब से इंक्रीज्ड डोसेस दिए जाते हैं उनको एंटीफंगल मेडिकेशन के या फिर एंटीफंगल एंटीबायोटिक्स के. फॉर मोस्ट अडल्ट द इनिशियल रिकमेंडेड एंटीफंगल ट्रीटमेंट इज एन इचिनोकैंडिन, दैट इज कैस्पोफंजिन, माइकाफंजिन और एनिडुलाफंजिन. दिज आर द नेम ऑफ द एंटीफंगल मेडिसिन और एंटीफंगल मेडिकेशंस विच आर गिवन टू द adults given through the vein intravenous. So these are the intravenous antibiotics given to the adult in case of this candida infection. Then as we see, fluconazole, amphotericin B and other antifungal medication may also be appropriate in certain situations. So फ्लुकोनाजोल, एम्फोटेरिसिन बी एंड अदर एंटीफंगल मेडिकेशन जो है वो अप्रोप्रिएट सर्टन सिचुएशन के हिसाब से प्रिस्क्राइब किए जाते हैं, या फिर कीमोथेरेपी में, प्रोफाइलैक्सिस में पेशेंट को दिए जाते हैं डिपेंडिंग ऑन द सीवियरिटी, देयर एरिया, देयर लोकेशन, उनका इम्यून स्टेटस और पेशेंट के एज के हिसाब से उनकी कीमोथेरेपी में वेरिएशन होते हैं या फिर उसके डोजेज में वेरिएशंस होते हैं. सो अंडरस्टैंड दिस कीमोथेरेपी, होप यू आर अंडरस्टैंडिंग दिस. सो हियर वी डन विथ द कैंडिडा. थैंक यू सो मच स्टूडेंट.